उत्तर प्रदेश हो या मध्य प्रदेश, सबसे पावरफुल राजन कटेहरी का बेस। आई एम बिग डैडी राजन कटेहरी। राजन कटेहरी। राजन कटेहरी। राजन कटेहरी। राजन कटेहरी। कैसा गुग्गू बना खड़ा है कुत्ते का पिल्ला। हेलो मालिक, थोड़ा सा गलती हो गई है। मैं आया था थोड़ा सा राजन कटेहरी से कंपटीशन करने, तो थोड़ा सा 15-20 स्पीकर और एम्पलीफायर जल फूक गया है मालिक। बहुत तगड़ा बजाता है राजन डीजे मालिक। आपको भी वीडियो बना के भेज रहा हूँ, देख लो मालिक। आई एम बिग डैडी राजन कटेहरी। अरे सांभा, इन हरामजादों की नाक बहुत ऊंची हो गई है, लेकिन माँ कसम इन सब की नाक जमीन पे रगड़ रगड़ के अभी तू मेरे सामने जमीन पे नाक घिसेगा। चल इधर नाक रगड़ सुअर के बच्चे। हमको जानते हो तुम? राजन कटेहरी। हम बाप हैं, बाप है, बाप है, बाप है, बाप है। चल इधर नाक रगड़ सुअर के बच्चे। बाप आई एम बिग डैडी राजन कटेहरी। आई एम बिग डैडी राजन कटेहरी।